हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू टेक ऑन कंप्यूटर्स। मेरा नाम है जनक। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 75,000 का एक परफेक्ट पीसी बिल्ड। तो वीडियो एंड तक जरूर देखते रहना। इस पीसी में मिलता है Ryzen 5 5600F 6 कोर एंड 12 थ्रेड प्रोसेसर, साथ में Asus RX 7600 8GB ग्राफिक कार्ड, जिसमें मिक्स सेटिंग पे 1080p एंड 1440p स्मूथ गेमिंग एंड एडिटिंग आप कर पाओगे। मदरबोर्ड यूज किया है Gigabyte B550M के। रैम है 16GB DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज, जो गेमिंग एडिटिंग के लिए परफेक्ट रहेगा। मैं रिकमेंड करूंगा 8GB के 2 रैम स्टिक यूज करने। आपको लगभग 5 to 10% FPS बूस्ट मिलेगा। स्टोरेज के लिए क्रूशियल 1TB NVMe SSD का यूज किया है। स्टाइलिश एंड eSports 205 मिनी 4 एप कैबिनेट विद 6 RGB फैन, जो सिस्टम को अच्छे से कूल करेगा। स्टेबल पावर के लिए MSI 550 वॉट ब्रॉन्ज SMPS का यूज किया है, जो सेफ एंड रिलायबल रहेगा। तो फ्रेंड्स, ये था 75,000 के बजट में एक परफेक्ट पीसी बिल्ड। अगर आप भी ऐसा हाई एंड पीसी बनाना चाहते हो या पीसी रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो हमें कॉन्टैक्ट करें।